ये रॉयल इनफील्ड प्लैनेट है बल्लभपुर देहरादून में, ये वहाँ का वीडियो है। एक्चुअली मेरे को ये AEWs जो कि एग्जॉस्ट है विच आर मेड एंड मैन्युफैक्चर इन पुणे बाय वन ऑफ द कंपनीज दैट इज़ मेड इन इंडिया। सो वहाँ से मैंने ये ऑर्डर करे। दीज आर वेरी वेल नोन एग्जॉस्ट, दीज आर AW102। तो इसमें अगर आप देख रहे हो तो वो कवर भी आ रहा है विच इज़ जस्ट लाइक द स्टॉक एग्जॉस्ट। बट जब ये लगा रहे थे तो ये आपको एक क्लिप दिख रही होगी दैट वाज गेटिंग स्टक इन बिटवीन, तो उसको थोड़ा हैमर करना पड़ा। ऑल्दो आई वाज ऑल्सो ट्राइंग टू इंस्टॉल दीज एट होम, पर मेरे पास टी बार स्पैनर नहीं था फॉर 12 mm की होती है इंटरसेप्टर की टूल किट में, बट आई वॉज नॉट एबल टू ओपन विद इट। वो स्क्रू बहुत टाइट था। तो आई वेंट टू रॉयल इनफील्ड प्लैनेट विच इज़ हियर इन देहरादून एट बल्लभपुर चौक, नियर बल्लभपुर चौक, एंड they are very helpful and nice people. They did it like in 10-15 minutes. He was able to install both of these exhausts. So आप यहाँ देख सकते हो वो टी बार वाला स्पैनर यूज़ कर रहे हैं भैया, which made it easy to open these kind of exhaust और या bolts कह लीजिए। तो इसमें अब ये वो दिख रहा होगा आपको क्लैम्प, क्योंकि अगर स्टॉक एग्जॉस्ट में देखोगे तो एक क्लैम्प अलग से लगा हुआ होता है ब्लैक कलर का। So that's the difference, and he's doing the first exhaust as of now, which took us near about 7-8 minutes per exhaust. इसमें मैंने जो एक स्टॉक वाला निकालने वाला जो पार्ट था वो हटा दिया because the video was getting lengthy. Otherwise, once it was removed, then I started recording it. I mean, it was my wife who was recording it, so we started recording it, and then he's going ahead with the second one. इसमें मेरी गाड़ी नियर अबाउट 2500 किलोमीटर चल गई है बिकॉज ऑफ द कोविड टाइम। आई परचेज दिस व्हीकल लास्ट ईयर सेम टाइम, नॉट सेम टाइम, अ मंथ अगो, मई में ख़रीदा था ये। आई वॉज वेटिंग बिकॉज जो स्टॉक एग्जॉस्ट है उसमें आपको पता ही है देयर इज़ नो ग्रंट इन इट, तो वो बास और वो फन नहीं आता जो थर्स्टी इफ़ेक्ट, जो थर्स्ट या जो बास वाला थर्स्ट इफ़ेक्ट आता है व्हेन यू रेव योर इंजन, तो वो नहीं आता था कभी भी। चाहे स्टॉक एग्जॉस्ट मतलब आधा एक घंटा आपने ड्राइव कर लियो तब भी उतना फन नहीं आता। तो इसलिए मेरे को हमेशा वो खल रहा था। ऊपर से वो बहुत हैवी भी है यार, मतलब द मोमेंट ये AEWs हमने लगाए, आई कुड फील कि कम से कम नहीं तो 4 या 5 किलो वेट एकदम से हल्की हो गई बाइक, विच मेक्स मी बिलीव दैट उसकी वजह से आपका जो माइलेज है उस पर भी शायद फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि आपकी जो चासी का वेट है वो ओवरऑल वेट ऑफ द बाइक हैज़ गॉन डाउन बाय सम किलोज, मे बी 4 or 5, एंड देन वो बहुत ज़्यादा निम्बल चलाने में भी मज़ा आ रहा है यार। एंड देन मैंने ये बैफल्स हटवाए नहीं, तो दे आर स्टिल देयर, आप आगे वीडियो में भी देखोगे। एंड मुझे अच्छा लग रहा है यार बहुत। वो शुरू में अजीब सा था जब मैं घर चला के लाया बाइक, बट देन जब मैंने फिर शाम को एक टेस्ट राइड ली, उसके बाद दी वॉइस चेंज्ड कम्प्लीटली ऑफ द बाइक। शुरू में बहुत ज़्यादा ट्रबल था। ये वाला जो देख रहे हो आप, मैंने बल्ब अपना जो ये मिनी LED करके इन्होंने मुझे बल्ब दिया, ये मैंने लगवाया अपनी बाइक में आगे। पहले हैलोजन था, ये भी लगवाया, इफ यू कैन सी। सो दिस इज़ गेटिंग इंस्टॉल्ड। द स्टॉक्स हैव बीन रिमूव्ड बोथ इन टर्म्स ऑफ द लाइट और आपका एग्जॉस्ट बाय नाउ। तो भैया ये लगा रहे हैं। इसके अलावा मैंने एक और चीज़ लगाई है, पीछे रेयर फुट पेग्स हैं वो एडिशनल लगाया है, जो जिससे माई वाइफ वॉज टेलिंग मी दैट इट इज़ वेरी कम्फर्टेबल। सो ये आज सुबह का वीडियो है। आई वॉज ट्राइंग टू रिकॉर्ड द वॉइस ऑफ दीज AEWs विद बैफल। सो DB कलर उसमें पड़ा हुआ है अभी भी, मतलब लगा हुआ है। आई हैवंट रिमूव्ड इट येट, एंड विद दैट इटसेल्फ इट इज़ quite good. I'm feeling I am able to feel
बेस ऑन है, मतलब मज़ा आ रहा है चलाने में। ये कल का वीडियो है शाम का, जब आई वाज गोइंग फॉर अ टेस्ट राइड।